आप सभी साथियों को नमस्कार। साथियों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, कल 24 जुलाई को स्टेनोग्राफर का टाइप टेस्ट और शॉर्ट हैंड है। टाइप टेस्ट जो है फर्स्ट मीटिंग में होगा। सुबह 8 बजे रिपोर्टिंग टाइम है। 8:30 से 8:40 तक हिंदी टाइप टेस्ट होगा और फिर 2 घंटे का बीच में लगभग ब्रेक है। फिर इसके बाद 11:30 बजे के आसपास ये शॉर्ट हैंड वाले टाइप करके फ्री होंगे। जैसा टाइप टेस्ट उन लोगों का होगा, ऑफलाइन मैटर जो आएगा, जो प्रोवाइड कराया जाएगा, ठीक उसी प्रकार से जूनियर असिस्टेंट इलाहाबाद हाई कोर्ट का जो टाइप टेस्ट 25 और 26 जुलाई को जो लगा हुआ है, ठीक उसी प्रकार से कराया जाएगा। और कल आप लोगों को 12 बजे के बाद मैं ये सूचना डाल दूंगा कैसे कैसे टाइप टेस्ट कराया जाएगा, बैक स्पेस का क्या रोल है, सारी चीज़ें विथ ट्रू इन्फॉर्मेशन, सभी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिल जाएगी। आप लोग चैनल से जुड़े रहिए और धन्यवाद।